तो ये फ्री होनी चाहिए गोली। ठीक है। चलो सारा डीजल भर गया। पैप लीक है। तो बहुत ये जी 480 का पाम का Fiat 480। ये इसके ब्लेड है। ये स्टील वाले ब्लेड। इस पे वैसे दूसरे पड़ते हैं कापुर वाले, फैबर वाले ब्लेड पड़ते हैं, इसमें ये स्टील वाले डाल रहे हैं उस्ताद। ये इसकी एंड प्लेट है और इसमें ये फिल्टर पड़ता है। तो ये बिल्कुल फ्री होना चाहिए। ऊपर से ये 33 का स्प्रिंग है। किसका 33 के तो लिखे था ना। 33 का स्प्रिंग आता है। छोटा स्प्रिंग 33 लिखे था बस। 33 लिखे तो नहीं है, आती 33 है ना। इसके नीचे भी एक कागज़ वाला जैन होता है। ये चीज़ उसके सामने नहीं चाहिए। जिस तरह भी पड़ जाए नहीं, कुछ भी नहीं आने से नहीं चाहिए। ये साथ चेक करते हैं इस तरह तो ज़्यादा उस्ताद इनको बोलते हैं चल के। मतलब तो बढ़ा दे रहे हैं उसे तो आगे हुई शेरी और चीज़ें ही आग लगी दी है ऐसा लगा। ये ब्लेड ठीक है, प्रेशर ठीक होना चाहिए बस। अभी इसका यहाँ पर केम लगी होती है 974D की। इसका वाल है 559D का। जैसे केम बदला ये भी इसका रूटर का रिंग उस्ताद रखते हैं। जैसे केम बदला बस। ये फिट कर दिया है। पहले थी ये भी नीचे से वाल इसके ऊपर, फिर सारा पाँव फिट। ये तो तक इसका एक्सेटर है, थोड़ा उधर काम होता है तो ये हल्का सा टाइट हो गया, इसका टापा फिट हो गया। ये इस तरह सेट होता है कि ये चाबी तो लग जाती है चौक वाली, इसमें पूरा ये रहा है, ये बैठ के ये वाशल आ जाती है, ऊपर से ये नट लग जाता है। इनको बहुत थोड़ा थोड़ा टाइट करना पड़ता है क्योंकि ये टूट जाते हैं।
हाँ ये गल ठीक है ही नाल एड़ा बड़ा उस पे खाली फर्क रखना है और कुछ भी नहीं। इधर है ये नहीं जल्दी बिजली इधर नहीं ये खसी ये दी गाग ना ਜਿਹੜਾ ਘਣਾ ਹੀ ਬੰਦਾ ਉਸੇ ये क्यों तेरी मशीन में एवी डीजल आंदा है? ये ट्रक स्टार्ट हो गया है। Plus na machine पंप का भी फ्यूल चेक हो रहा है। नहीं चेक करनी है इसने ये चेक कर दिया है, कहता है यही कुछ चेक होता है। अभी इसको ये लगाएगी गाड़ी के साथ।